क्या खाना खाते वक्त या यौन या उबासी करते टाइम आपके जबड़े में से कट-कट की आवाज आती है? ये मामूली बात नहीं, ये सिम्टम है टीएमजे डिसऑर्डर का। आपके जबड़े की हड्डी और स्कल की हड्डी, उसके बीच में एक डिस्क होती है जो अपनी जगह से फिसल रही है। अगर इलाज नहीं किया तो आपका जबड़ा लॉक हो सकता है और आपका मुंह खुलना कम हो जाएगा। घबराए नहीं, सर्जरी बहुत रेयरली करनी पड़ती है। कंजर्वेटिव मैनेजमेंट से बहुत आसानी से ये ठीक हो सकता है। इस आवाज को अनसुना ना करें और विजिट करें डॉक्टर हिमांशु उपाध्याय फेस हॉस्पिटल।